सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल इंस्ट्रक्टर चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम हरीशचंद्र पुरोहित है। मैं गवर्नमेंट ITI में फिटर इंस्ट्रक्टर हूँ और इस बार ही हमने फिटर ट्रेड के बच्चों से एक मॉडल जॉब बनवाया है जो देखने में भी सुंदर लगता है और काम करने में भी अपने को ज़्यादा इंटरेस्टेड रहता है। इस पे हमने ये की शिकारा टाइप की एक नाव बनवाई है जिसे आप देख रहे हैं। ये 25x3 mm की फ्लैट से हमने बनवाया है और इसमें छोटा छोटा काम है लेकिन थोड़ा बारीक भी है। ये ऊपर इसका हुड बनाया है, इसके अंदर ये 4 पिलर लगाए हैं, बीच में 2 प्लेटें लगाई हैं और नाव के आकार का हमने इसको बना करके इसको वेल्ड किया है और वेल्डिंग करने के बाद इसको हमने पूरा किया है, इसे आप देख रहे हैं। इसमें वेल्डिंग थोड़ा प्रेसिजन वेल्डिंग है, थोड़ा ध्यान से वेल्डिंग करनी होती है, कहीं लीकेज नहीं होना चाहिए, नहीं तो इस नाव में पानी भर जाएगा। और इसको हमने स्टूडेंट्स को सिखाते हुए पूरा किया है। आपको ये जॉब मॉडल जॉब अगर अच्छा लगा है तो आप भी अपने वहाँ पर इसको बना सकते हैं और एक प्रकार से ये ड्राइंग के साथ साथ थोड़ा वेल्डिंग सीखने में भी आसान रहता है और बनाया हुआ भी देखने को अच्छा लगता है।